नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आकांक्षा और आप देख रहे हैं इंडियन ब्लॉगर आकांक्षा। आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पर जो हर किसी को कभी न कभी परेशान करता है, जिद्दी खांसी। मार्केट में कई दवाइयां मिलती हैं, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी नेचुरल, सेफ और घर पर अवेलेबल नुस्खे जो खांसी में तुरंत आराम देते हैं। खांसी का प्रमुख कारण। पहले समझते हैं खांसी होती क्यों है। वायरल इन्फेक्शन से होती है, एलर्जी से होती है, पोल्यूशन से होती है, ठंडी चीजें खाने से होती है, स्मोकिंग से होती है। ये सब वजह हो सकती है, मगर सलूशन हमारे घर के किचन में ही छुपा हुआ है। घरेलू नुस्खे। नंबर 1 बताऊंगी आपको अदरक और शहद का नुस्खा। अदरक का रस लें और शहद को मिक्स करके दिन में 2 बार लें। यह जुकाम और खांसी दोनों में आराम देता है। नंबर 2 तुलसी का काढ़ा। तुलसी के 5-6 पत्ते, थोड़ा अदरक, काली मिर्च और 1 चम्मच शहद, इन्हें उबाल कर काढ़ा बनाएं। सुबह और शाम को पिए। नंबर 3 हल्दी दूध। 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर रात को सोने से पहले पिए। यह इन्फेक्शन को मारने में मदद करता है। नंबर 4 लौंग का पाउडर। लौंग को सेक कर पाउडर बनाएं। 1 छोटी चम्मच शहद में मिलाकर लें। यह पुरानी खांसी में काफी इफेक्टिव है। नंबर 5 भुने हुए बेसन का हलवा। यह एक दादी माँ का नुस्खा है। भुना हुआ बेसन, देसी घी, चीनी और दूध, गरम गरम हलवा खांसी और गले के लिए लाभदायक होता है। सावधानी और टिप्स। ठंडी चीजें ना खाएं, ज्यादा स्पाइसी फूड अवॉइड करें, पानी गर्म पिएं, रेस्ट लेना जरूरी है। अगर खांसी 1-2 हफ्तों से ज्यादा हो रही है तो डॉक्टर से जरूर मिलें। दोस्तों, ये थे कुछ सिंपल लेकिन पावरफुल घरेलू नुस्खे जो खांसी में नेचुरल रिलीफ देते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आपने कौन सा नुस्खा ट्राई किया है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, खुश रहें।